अबे यार बात मत कर, मुझे थोड़ा बैठने दे। अब मैं बैठूंगा, रेस्ट करूंगा। अबे यहाँ कोई दिख क्यों नहीं रहा है? सब लोग गए कहाँ? वो वहाँ खेल रहा है, लेकिन मैं नहीं जाऊंगा। मुझे तो यार बुलाना पड़ेगा। क्यों जाऊंगा मैं तो चमचा हैवी ड्राइवर हूँ। हाँ हो। अबे देख के चल, आजकल स्लिप बहुत हो रहा है। दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स ब्रो।